हींग के बारे में तो आप जानते ही होंगे। हींग एक मसाला है जिसका प्रयोग लगभग हर घर में होता है। हींग से न सिर्फ सब्जी का स्वाद बेहतर होता है बल्कि स्वास्थ्य को भी फायदा पहुंचता है। क्या आपको पता है कि अनेक तरह की बीमारियों के इलाज में भी हींग के फायदे मिलते हैं? आयुर्वेद के अनुसार बवासीर, पेट के रोग, गैस, कब्ज, दर्द, पथरी की समस्या और डायबिटीज आदि में हींग के सेवन से लाभ मिलता है। इतना ही नहीं, पेट में कीड़े होने पर, शरीर में गांठ होने पर, पुराने जुकाम आदि में हींग के उपयोग से लाभ मिलता है। आइए जानते हैं कि आप किस किस रोग में हींग से लाभ ले सकते हैं। हींग के सेवन से खांसी और दमा का इलाज। हींग को जल में पीसकर गुनगुना कर लें। इसे छाती पर लगाने से दमा, कुक्कुर खांसी, फेफड़े की सूजन में लाभ होता है। हींग का प्रयोग दिलाए मासिक धर्म के दर्द से दिलाएं। महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द में या मासिक धर्म के अनियमित रूप से होने जैसी समस्याओं के लिए आप हींग का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पाए जाने वाले औषधि तत्व मासिक धर्म के समय होने वाले दर्द के साथ साथ अन्य तकलीफों को भी कम करने में मदद करते हैं। दांत दर्द से राहत दिलाने में लाभकारी हींग का गुण। अगर आप दांत दर्द से परेशान हैं और चाहते हैं कि घर पर ही कुछ ऐसा मिल जाए जिससे दांत के दर्द को कम किया जा सके, तो हींग का उपयोग आपके लिए एक अच्छा उपाय हो सकता है, क्योंकि हींग में दर्द निवारक गुण के साथ साथ एंटीबैक्टीरियल का भी गुण पाया है, जो कि दांत दर्द कम करने में मदद करती है। कैंसर से शरीर की रक्षा करने में लाभकारी हींग। हींग के औषधीय गुण शरीर की कैंसर से रक्षा करने में मदद करते हैं। हींग में कैंसर रोधी क्रियाशीलता पाई जाती है, जो कि कैंसर को फैलने से रोकती है। निमोनिया के इलाज में हींग का उपयोग। निमोनिया की समस्या में हींग का सेवन फायदेमंद होता है, क्योंकि हींग में कफ को शांत करने के साथ साथ एंटीबैक्टीरियल गुण भी होता है, जो कि निमोनिया के लक्षण को कम करने में मदद करते हैं। बच्चों की काली खांसी में हींग के फायदे। काली खांसी को नियंत्रित करने में भी हींग का उपयोग फायदेमंद होता है, क्योंकि हींग में कफ को शांत करने के साथ साथ एंटीबैक्टीरियल गुण भी होता है, जो कि काली खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद करती है। दांत में फायदेमंद हींग का इस्तेमाल। अनेक लोग दांत के परेशान रहते हैं। दांत की समस्या में हींग के प्रयोग से फायदे मिलते हैं। हींग को पीसकर दांत पर लगाएं। दांत ठीक होता है। हींग के उपयोगी भाग। आप हींग के इन भागों का उपयोग कर सकते हैं। हींग के पत्ते, हींग चूर्ण। हींग का इस्तेमाल कैसे करें? चूर्ण 1 से 2 ग्राम। हींग के नुकसान। हींग के उपयोग से ये नुकसान भी हो सकता है। हींग खाने से आपके होठों में सूजन हो सकती है। पेट में गैस की समस्या, दस्त, सिरदर्द, चक्कर आने की शिकायत। यदि ऐसी समस्या हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। Subscribers, thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid and my dreams.